The frequency of a visible light of wavelength 600 nanometer. Speed of light is 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड। अच्छा 1 नैनोमीटर जो है 1 नैनोमीटर 10⁻⁹ मीटर है। तो उस केस में जो है 4 ऑप्शंस दिया था 50 हर्ट्ज, 5 × 10⁻14 हर्ट्ज, और इसका आंसर्स होगा बी ऑप्शन आएगा। अभी उसका एक्सप्लेनेशन भी बता देता हूँ, बहुत सारे बच्चे का डाउट था इसमें। पहले देखो, स्पीड ऑफ लाइट 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, वेवलेंथ ऑफ लाइट इज 600 नैनोमीटर, और ये तुम जानते हो 1 नैनोमीटर इक्वल टू 10⁻⁹ मीटर होता है, ठीक है। तो 600 × 10⁻⁹, दैट विल बी 6 × 10⁻⁷, बिकॉज यहाँ पे 2 जीरो है, दैट विल 10⁻2 × 10⁻⁷, -9 और +2, दैट विल बी -7, ठीक है। उसका टू फाइंड फ्रीक्वेंसी, और ये भी ध्यान रखिएगा जैसे कोई वेव है तो यहाँ से यहाँ तक तो वेव लेंथ होगा, ओके। ये वाला पार्ट 1 वेव का जो लेंथ होता है उसी को बोलते हैं वेव लेंथ। और टाइम पीरियड जो है यहाँ से यहाँ तक जाने में जो टाइम लगेगा, ए से बी पॉइंट तक जाने में जो टाइम लगेगा उसको बोलते हैं टाइम पीरियड, ठीक है। और 1 टाइम पीरियड को बोला जाता है फ्रीक्वेंसी। 1 टाइम पीरियड, 1/t, इसको क्या बोला जाता है? फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड को जो लाइट का स्पीड होता है ना उसको c से डिनोट करते हैं, c। डिस्टेंस को लैम्डा और टाइम पीरियड का t, ओके। तो c इक्वल्स टू लैम्डा 1/t। 1/t को क्या बोलेंगे? फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी दैट इज ए, फ्रीक्वेंसी को न्यू से भी डिनोट करते हैं, न्यू, जैसे इस तरीक़ा से लिखा जाता है न्यू, ठीक है। अच्छा उसके बाद अच्छा तो फ्रीक्वेंसी को न्यू भी कहते हैं। ए बी इक्वल टू c अपॉन लैम्डा, फ्रीक्वेंसी इक्वल्स टू, तो अभी c × 3.8, 6 × 10⁻⁷, तो एक काट के कैंसिल हो गया, 5 × 10⁻⁷, और 5 जो देखो यहाँ पे ना ऐसा है, फिर 3 × 10⁸ है, इसको हमने लिख सकते हैं 30 × 10⁷, है ना। ये जो 10⁸ मतलब 8 जीरो था, तो उसमें 7 जीरो यहाँ पे रखा और 1 जीरो इसके साथ 3 के साथ, ठीक है। तो अभी 36 से कट गया तो 5 हो गया, 10⁷, और ये वाला ऊपर चला जाएंगे तो क्या 10⁷, 10⁷ और 10⁷, 10⁻14 हर्ट्ज। तो तुम्हारा बी ऑप्शन आ गया, ठीक है। अभी तो सबको समझ में आ गया, फिर दोबारा इसके आंसर सेंड कर देना, ठीक है, जिस समझ में आया नहीं था, डाउट था, ठीक है बेटा, ओके।